खराटों का देसी इलाज। पुदीने की चाय रोज इस्तेमाल करें। सांस की नाली सूजना खराटों की वजह बनती है। अदरक और लहसुन का ज्यादा इस्तेमाल करें। नीम गर्म पानी में अंडे की सफेदी डालकर इस्तेमाल करें। फलों में फालसे का ज्यादा इस्तेमाल करें। खाने से पहले सलाद का ज्यादा इस्तेमाल करें। कुछ अदरक को पीस कर नाक पर लगाएं। कुछ अदरक को पीस कर नाक पर लगाने से खराटे खत्म हो जाते हैं।